अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा अला मन ला नबिय्य बअदह, अम्मा बाद। इस्तक़बाल है आपका तिब्बी रहनुमा चैनल के अंदर में आपका मेज़बान मोहम्मद साबिर इदरीसी फिर आपकी खिदमत में एक नया नुस्खा लेकर हाज़िर हुआ हूँ। उम्मीद है कि तमाम के तमाम नाज़रीन व सामईन खैर व आफ़ियत से होंगे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला की ज़ात आली से दुआ गो हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप तमाम के तमाम नाजरीन व सामईन को खैर व आफ़ियत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी अता फ़रमाए, आमीन। नाजरीन, नुस्खे को बतलाने से पहले आप सभी से गुजारिश करूँगा, अगर आपने अभी तक हमारे तिब्बी रहनुमा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब फरमा लें और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। चलिए नाजरीन, अब आते हैं हम असल नुस्खे की तरफ, जिसको आज आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुए हैं। नाजरीन, हम लाए हैं आज एक ऐसा नुस्खा जो हर घर के लिए एक बहुत अच्छा डॉक्टर है। यानी नाजरीन, हर घर में इसका होना लाजमी और ज़रूरी है, और जिस घर में ये होगा नाजरीन उसमें इसके ज़रिए काफ़ी आदमी को आसानी होगी और काफ़ी उसको इसके ज़रिए मदद मिलेगी। नाजरीन, हम जिस नुस्खे को लाए हैं वो अगर इसको हम ठंडे पानी के साथ में इस्तेमाल करेंगे तो इसकी तासीर नाजरीन ठंडी होगी, और अगर गर्म चाय या गर्म दूध के साथ इस्तेमाल करेंगे तो इसकी तासीर गर्म होगी। आइए नाजरीन, अब बात कर लेते हैं हम इसके फ़ायदों की। नाजरीन, जिस दवा के मुताल्लिक़ मैं आज बात करने वाला हूँ, आप ध्यान दें नाजरीन, ये बहुत ज़बरदस्त नुस्खा है और बहुत सस्ता। नाजरीन, ये सर्दी, खांसी, गले की खराश, गले में दर्द, टांसल, इन सब बीमारियों में बहुत अच्छा काम करता है। आगे हम बात करें नाजरीन, ये नुस्खा पेट दर्द में भी काम करता है। इससे आगे हम बात करें नाजरीन, ये गैस और कब्ज़ में भी काम करता है। आगे हम बात करें नाजरीन, छाती, कमर दर्द, जोड़ों का दर्द, बदन दर्द में भी नाजरीन बहुत अच्छा काम करता है। इसका आगे हम बात करें नाजरीन, ज़ख़म, फोड़े, फुंसी, इन सब में भी बहुत अच्छा काम करता है। आगे हम बात करें नाजरीन, ज़ख़म में, जिस्म में कहीं चोट लग गई, ज़ख़म हो गया और उससे खून बह रहा है, उसके अंदर भी नाजरीन ये नुस्खा बहुत अच्छा काम करता है। इसके अलावा हम बात करें नाजरीन, ये जलने के अंदर भी बहुत अच्छा काम करता है। मान लो किस जिस्म में कहीं से आप जल गए हैं तो जिस मकाम पर जले हैं वहाँ पर इसको इस्तेमाल करेंगे नाजरीन, तो उसमें भी ये बहुत अच्छा काम करता है। आगे हम बात करें किसी के नाजरीन दांतों में दर्द होता है, दाढ़ें दर्द करती हैं, मसूड़ों से खून आता है, तो नाजरीन इस नुस्खे को इस्तेमाल में लेकर आए, इनमें भी ये बहुत अच्छा काम करेगा। आगे हम बात नाजरीन, ये कान के दर्द में भी बहुत अच्छा काम करता है। यानी किसी भी लेडीज, जेंट्स या बच्चे वगैरह का कान दर्द कर रहा है तो नाजरीन इस नुस्खे को इस्तेमाल में लेकर आए, इसके ज़रिए इंशाअल्लाह कान का दर्द भी बंद हो जाएगा। आखिर में हम बात करें नाजरीन, ये बिच्छू के काटने में भी बहुत अच्छा काम करता है। यानी कोई भी जहरीला कीड़ा काट खाए, नाजरीन इसको इस्तेमाल में लेकर आएँ, इंशाअल्लाह अज़्ज़ वजल हैंड टू हैंड आराम मिलेगा। तो नाजरीन ये था जो है आज का हमारा नुस्खा, और ये उसके फ़ायदे थे। अब बात कर लेते हैं नाजरीन, हम इसको कौन सी बीमारी में कैसे इस्तेमाल करेंगे। उससे पहले नाजरीन आप इसका मुआयना फरमा लें, फिर आपको तरीक़े बतलाएंगे। नाजरीन, जिसकी हमने बात की वो है आराम किंग आल। ये एक ड्रॉप आता है नाजरीन, ये एक यूनानी दवा है और इसके अंदर से जो दवा निकलती है वो इस तरह की है। ये इसके अंदर दवा है नाजरीन। ये जो ड्रॉप है नाजरीन एक चमत्कारी ड्रॉप है, इसके बेशुमार फ़ायदे हैं, मैंने आपको अभी चंद गिनवाए हैं, और भी इसके अलावा बहुत सारे फ़ायदे हैं नाजरीन। आइए नाजरीन, अब आपको इसके फ़ायदे बतलाते हैं। आपको स्क्रीन पर इसके फ़ोटो नज़र आ रहा है, उसमें आसानी और सहूलत के साथ आप इसका नाम पढ़ सकते हैं। आइए नाजरीन, अब बात कर लेते हैं सर्दी, खांसी, गले के दर्द और टांसल में इसको इस्तेमाल कैसे करना है। याद रखें, सर्दी, खांसी में और गले के दर्द यानी टांसल वगैरह में इसका इस्तेमाल का तरीक़ा ये रहेगा, इसके चंद क़तरे लेकर सीने पर मालिश करना है और गले पर मालिश करना है नाजरीन, और चंद क़तरे चाय या गर्म पानी में मिलाकर आदमी को पीने हैं। बच्चों के लिए नाजरीन इसके 2-3 क़तरे शहद में मिलाकर भी दे सकते हैं, चाय में मिलाकर भी दे सकते हैं, और बड़े भी नाजरीन इसको चाय के साथ में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब आइए बात कर लेते हैं नाजरीन, इस आराम किंग आल को गैस
के अंदर कैसे इस्तेमाल करना है। याद रखें, रोज़ाना सुबह व शाम आधा कप पानी के साथ नाजरीन इसको इस्तेमाल करना है, यानी इसके 4-5 बूंद पानी में मिलाकर कुनकुना पानी ले लें और पी लिया करें नाजरीन। इससे गैस कब्ज़ की प्रॉब्लम भी दूर हो जाएगी। बच्चों के लिए नाजरीन वही 2 या 3 बूंद पानी में मिलाकर देना है। अब बात करें हम नाजरीन पेट के दर्द की, यानी किसी को ये प्रॉब्लम है, पेट दुखता है, पेट दर्द करता है, चाहे बच्चा हो, जवान हो, लेडीज जेंट्स कोई भी हो नाजरीन, इस दवा को यानी आराम किंग ऑयल के 5 कतरे आधे कप गर्म पानी में मिलाकर इसको पीना है नाजरीन। इससे पेट दर्द की शिकायत इंशाअल्लाह हैंड टू हैंड दूर हो जाएगी। अब बात करें नाजरीन हम छाती, कमर, जोड़ों का दर्द और सूजन की। जिस मकाम पर दर्द हो रहा है नाजरीन, मान लो घुटनों में दर्द है तो घुटनों पर इसके चंद क़तरे लेकर नाजरीन वहाँ मालिश करना है हल्के हाथ से। और मान लो छाती में दर्द है और पैरों में दर्द, जहाँ पर भी जिस मकाम पर भी दर्द है नाजरीन, उस मकाम पर इसके चंद क़तरे लेकर हल्के हाथ से मालिश करेंगे और रुई लेकर नाजरीन उस मकाम को पट्टी कर देंगे जो है। और अगर पट्टी नहीं कर सकते हैं, सिर्फ मालिश कर दें तो भी काफ़ी है नाजरीन। उससे भी जो है छाती का दर्द, कमर का दर्द, जोड़ों का दर्द ये सब बंद हो जाएगा। आगे हम बात करें नाजरीन ज़ख़म, फोड़ा, फुंसी और खून के बहने में इसका इस्तेमाल। याद रखें नाजरीन, जहाँ पर ज़ख़म लगा है आराम किंग ऑयल को रुई के अंदर लेंगे और जिस मकाम पर जगह है पहले उसको साफ़ कर लेंगे, उसके बाद रुई में लगाकर इसको उस मकाम पर रखेंगे और ऊपर से ड्रेसिंग कर लेंगे, यानी पट्टी कर लेंगे नाजरीन। अब बात कर लेते हैं हम नाजरीन जलने के मुकाम पर। याद रखें नाजरीन, इसके 2-3 कतरे इसके लें और 2-3 हिस्से खोपरे का तेल लेना है। इन दोनों को मिलाकर नाजरीन उस मकाम पर लगाना है जहां से आदमी जला है। तो इधर लगाएंगे, इधर इंशाअल्लाह जलने में आराम मिलना शुरू हो जाएगा नाजरीन, और ज़ख़म भी बहुत जल्दी ठीक हो जाएगा। अब बात करें नाजरीन हम दाढ़ दर्द और दांतों का दर्द और मसूड़ों से खून आना, इसमें अपने को इस्तेमाल करना है आराम किंग ऑयल के चंद क़तरे लेकर नाजरीन हल्के हाथ से। अगर मसूड़ों से खून आता है तो उंगली पर या रुई की मदद से, रुई की फुरेरी लेकर उसमें लगाकर मसूड़ों पर हल्के हाथ से इसको मलना है। उससे मसूड़ों से खून आना बंद हो जाएगा और दांत का, दाढ़ों का दर्द भी बंद हो जाएगा। आगे हम बात करें नाजरीन कान के दर्द की, तो कान के दर्द में भी नाजरीन इस मान लो 2 बूंद अपनों ने ये ली है तो 6 बूंद अपने को खोपरे का तेल लेना है नाजरीन। इन दोनों को मिलाकर कान में टपकाना है 2-2 बूंद। इंशाअल्लाह अज़्ज़ वजल चंद दिन इस्तेमाल करने पर दर्द तो हैंड टू हैंड ख़त्म हो जाएगा, बाकी दर्द होने की प्रॉब्लम भी दूर हो जाएगी। आगे हम बात करें नाजरीन बिच्छू के काटने में या कोई भी जहरीला कीड़ा काट खाए, तो नाजरीन जिस मकाम पर बिच्छू ने काटा है, एक जहरीले कीड़े ने काटा है, उस जगह को अच्छे तरीके साफ़ कर इस दवा में से 2-3 क़तरे लेकर उस जगह पर लगाएंगे। इंशाअल्लाह हैंड टू हैंड नाजरीन आराम मिल जाएगा। तो नाजरीन ये था आज का हमारा नुस्खा। उम्मीद है कि आप तमाम के तमाम नाजरीन व सामईन को हमारा ये बतलाया हुआ नुस्खा पसंद आया होगा। नाजरीन अब बात कर लेते हैं आखिर में इसकी MRP की। ये इतने कीमती दवा और इतनी बीमारियों में काम करने वाली नाजरीन, इसकी कीमत 100, 200, 500 नहीं है, बल्कि इसकी कीमत है नाजरीन 40 रुपये। हाँ नाजरीन, इसकी कीमत 40 रुपया है और आप इसको किसी भी यूनानी आयुर्वेदिक मेडिकल स्टोर से हासिल कर सकते हैं। तो ये था नाजरीन आज का हमारा नुस्खा। उम्मीद है कि तमाम के तमाम नाजरीन व सामईन को हमारा नुस्खा पसंद आया होगा। अब आखिर में एक गुजारिश करूँगा नाजरीन, आप हमें अपनी कीमती राय से कमेंट बॉक्स में ज़रूर आगाह फरमाएं। अब आप इजाज़त दें, अपने मेज़बान मोहम्मद साबिर इदरीसी को इंशाअल्लाह फिर आपकी खिदमत में हाज़िरी होगी किसी नए नुस्खे के साथ। तब तक के लिए अल्लाह निगहबान। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।